अचानक छींक क्यों आ जाती है? क्या ये सिर्फ सर्दी की वजह से होती है? नहीं, ये शरीर का एक सुरक्षा तरीका है। जब नाक में धूल, धुआं या परागकण अंदर जाते हैं तो नाक की नसें तुरंत सक्रिय हो जाती हैं। तब शरीर तेजी से हवा बाहर फेंकता है ताकि धूल और कीटाणु नाक से बाहर निकल जाएं। इसीलिए छींक आना शरीर की सुरक्षा प्रक्रिया है, लेकिन छींकते समय रुमाल जरूर इस्तेमाल करें।